हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रगत, तो आपका स्वागत है मेरे एक और नए चैनल वीडियो में। तो इस वीडियो करूँगा पीसी बिल्ड एंड रुपीज़ 50,000। वैसे मैं बना चुका, पर उसमें कुछ पार्ट्स आउट ऑफ स्टॉक हो गए थे और कुछ पार्ट्स की प्राइस बहुत हाई हो गई थी। मैं सोचा दोबारा बना लूँ। तो प्रोसेसर मैंने इसे चूज़ किया राइजन 3 3100। फ्रेंड्स, ये 4 कोर 8 थ्रेड का प्रोसेसर है। इसकी बेस क्लॉक है 3.6 GHz, मैक्स बूस्ट क्लॉक है 3.4 GHz। 18 MB का कैश है, AM4 सॉकेट है, TDP 65 वाट की है। तो अगर आपको इसमें 1080p लेवल की एडिटिंग करनी हो या 1080p हाई सेटिंग्स तक की गेमिंग करनी हो 80 FPS तक, तो आप इसे आराम से कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात कर लेते हैं रैम की। तो रैम में मैंने लिया है 8 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज हाइपर एक्सप्लोर। फ्रेंड्स, ये 3,000 रुपये की आपको एक स्टिक पड़ेगी, तो आप दो लीजिएगा। 6,000 रुपये की पड़ेंगे आपको दोनों, क्योंकि वैसे आपको 16 GB लगानी है, तो आप डुअल चैनल में लगाइए। मैं आपको रिकमेंड करूँगा सिंगल चैनल में मत लगाइएगा, क्योंकि अगर आप सिंगल चैनल में लगाते हो तो आप परफॉर्मेंस उतना अच्छा निकाल नहीं सकते। जैसे बात कर लेते हैं ग्राफिक कार्ड की। तो ग्राफिक कार्ड आप या तो यूज्ड ले लीजिए या तो आप एमडी कंप्यूटर से ले लीजिएगा। नेट स्लो चल रहा है थोड़ा। तो जब आप यहाँ ग्राफिक कार्ड के सेक्शन में आएंगे, नेट स्लो चल रहा है। तो फ्रेंड्स, जब आप यहाँ ग्राफिक कार्ड के सेक्शन में आए, तो यहाँ पे अगर आपको थोड़े सस्ते में अगर चाहिए तो आप यहाँ चूज़ करिएगा जीपीयू में AMD रेडियन का। और यहाँ पर मैन्युफैक्चरर चूज़ कीजिए गीगाबाइट। वैसे आपको यहाँ खुद ही मिल जाएगा। तो मैंने ग्राफिक कार्ड के लिए चूज़ किया RX 570। ये 4 GB GDDR5 टाइप की मेमोरी के साथ आता है। 128 बिट का ग्राफिक कार्ड है। तो अगर आपको इसमें 1080p लेवल की गेमिंग करनी है हाई मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे 80 FPS तक, तो आप इसमें आराम से कर सकते हैं। वैसे अगर आप इसे प्रोसेसर बाद में अपग्रेड करते तो आपको और परफॉर्मेंस मिल जाएगी। तो बात कर लेते हैं मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड मैंने लिया MSI का A320 मदरबोर्ड। स्टॉक हो गया था। फ्रेंड्स, MSI वाला तो ऑटो स्टॉक हो गया है, तो मैं आपको गीगाबाइट वाले बता रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये वाला ये गीगाबाइट का A320 S2H मदरबोर्ड। ये वो सॉकेट के साथ आता है। मैक्सिमम इसे 32 GB रैम लग सकते हैं, 3200 मेगाहर्ट्ज तक की।
और इसे आपको PCI-16 का स्लॉट मिल जाता है, M.2 की SSD के लिए स्पेस मिल जाती है, तो आप इसे M.2 SSD भी लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं स्टोरेज की। तो स्टोरेज मैंने ली है 120 GB की M.2 SSD। क्रूशियल की भी ले सकते हैं, WD की भी ले सकते हैं। किंगस्टन की मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि किंगस्टन मैंने सुना है बहुत ज़्यादा अच्छा ब्रांड नहीं है क्रूशियल और WD से। तो फ्रेंड्स ये क्रूशियल की 60 SSD दिखा रहा है, पता नहीं क्यों। ये किंगस्टन की है। क्रूशियल की आती तो है ज़्यादा, मुझे पता नहीं फ्रेंड्स दिखा मेरा ये रही, ये 500 वाले 120 में होनी चाहिए इसमें। तो फ्रेंड्स M.2 में इसकी SATA SSD नहीं, 120 GB की SATA SSD है। अगर आपको 1.2 M.2 चाहिए तो आप WD की ले लीजिए। याली फ्रेंड्स मत लीजिएगा, दूसरी है कोई, आज पता नहीं सही वाली SSD दिख नहीं रही है। याली फ्रेंड्स ये WD की 120 GB की M.2 SSD है। तो अगर आप तो ये आप अपनी विंडोज़ इंस्टॉल करने के लिए रखिएगा, जैसे आपके ड्राइवर्स वगैरह हो गए तो आप इसमें करिएगा। और बात कर लेते हैं स्टोरेज की। तो स्टोरेज मैंने बैरकूडा चूज़ किया। अब आप में से बहुत लोग सोच रहे होंगे कि मैं हर बिल्ड बैरकूडा क्यों बताता हूँ। तो पहले बैरकूडा देख लीजिए, ये आपको मिल रही है 3300 की। वैसे ये सेल पे अभी तो 3300 की, वैसे 3500 की मिलती है। और बात कर लेते हैं अगर WD की, तो ये आपको 3500 की मिल रही है, 3560 रुपये की मिल रही है। तो मतलब ये थोड़ी अगर ज़्यादा उससे महंगी मिल रही है, 60 रुपये क्या कर रहे हो। वैसे वो सेल पे चल रही है अभी, तो आप सेल का फ़ायदा उठा लीजिएगा। वैसे मैं आपको बैरकूडा रिकमेंड करूँगी, क्योंकि इसमें आपको वो रीड और राइट स्पीड बहुत ज़्यादा मिल जाती है, 6 GB पर सेकेंड, 3200 RPM पर बेस्ड है, 64 MB का कैश है इसमें कंप्यूटर के लिए। बात तो फ्रेंड्स अगर आप ये वाली भी ले सकते हैं। वैसे ये एंटेक की नियो इको 650 है, 80+ बोर्ड सर्टिफाइड पावर सप्लाई है। और फ्रेंड्स ये मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, तो आपको सारे बार जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पहले मैं कॉर्सर की देख रहा था, पर वो आउट ऑफ स्टॉक हो गई, पता नहीं। फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कैबिनेट की। तो कैबिनेट में मैंने चूज़ किया है कूलर मास्टर का K501L। तो फ्रेंड्स ये कूलर मास्टर K501L, इसे आपको फ्रंट में 3 RGB फैन और रियर में नॉन RGB फैन प्री इंस्टॉल मिल जाता है। इसे आप दो SSD और 2 HDD लगा सकते हैं, 3.5 और 2.5 वाली। और इसमें मतलब आपको PSU शॉर्ट देखने को नहीं मिलता, तो आपको केबल्स बहुत ध्यान से राउट करनी होगी अगर आपको केबल मैनेजमेंट करना है तो इसमें। तो फ्रेंड्स यही था आज का प्रेजेंट। आई होप आपको प्रेजेंट पसंद आया हो। अगर आपको मेरा प्रेजेंट पसंद आता है तो कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। मैं आपसे मिलने वाली हूँ, तब तक के लिए।